पावर लगाते ही इंडक्शन घर के एमसीबी को ट्रिप कर रहा है। चलिए देखते हैं इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। सारे स्क्रू को खोल के इंडक्शन के बोर्ड को बाहर निकालेंगे। आईजीबीटी और रेक्टिफायर को चेक करने पर पता चला आईजीबीटी शॉर्ट हो चुका है। आईजीबीटी निकाल के बोर्ड को पावर दिया तो डिस्प्ले आ चुका है और सीरीज लैम्प भी ग्लो कर रहा है। चेक करने पर पता चला रेक्टिफायर लीकेज करंट पास कर रहा है, इसलिए सीरीज लैम्प ग्लो कर रहा है। ब्रिज रेक्टिफायर, आईजीबीटी और ये दो कैपेसिटर खराब थे, इन सभी को चेंज करके हमने नया लगा दिया। अब इस बोर्ड को टेस्ट करेंगे। जल्दी से इस बोर्ड को अपने जगह पर बिठा के स्क्रू से टाइट कर देंगे, फ्रंट पैनल को भी लगा देंगे और एक बार टेस्ट करेंगे। इंडक्शन हमारा बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दो और एक सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं किसी और एक नेक्स्ट वीडियो में।